वैसे बहुत लोगों की शायरियाँ पोइट्रीज सुनी, बहुत सारा दर्द सुना। मतलब मैं थोड़ी हैरान हो गई कि 90% लोग शायद सिर्फ मोहब्बत या दिल टूटने पे सुना रहे हैं, और शायद हम सतरंगी चूतिया रह गए क्योंकि हमारा ना कटा है ना काटा है। तो हम आज भी कुछ सक्सेस के ऊपर लाए हैं, कुछ मोटिवेशन के ऊपर लाए हैं, कुछ अलग मोहब्बत से, दिल टूटने से, क्योंकि शायद उसमें हमारा रुझान थोड़ा सा कम है। तो मेरी कविता का शीर्षक है सक्सेस, सफलता और कामयाबी। तो एक बार तालियां हो जाए। हर मोड़ पर, हर राह पर काफी अड़चने हैं, हर मोड़ पर, हर राह पर काफी अड़चने हैं, पर उसी मोड़ पर जाकर, पर उसी मोड़ पर जाकर कड़ी मेहनत से हम सफल बने हैं। सफलता की सीढ़ी आसान नहीं, पर सिर्फ किस्मत पर टिकने का अनुमान नहीं। जो लोग मेहनत करने से डरते हैं वही किस्मत पर भरोसा करते हैं। जो लोग मेहनत करने से डरते हैं वही लोग भरोसा करने से डरते हैं। जो लोग कर्मठ होकर चलते हैं वही अपने लक्ष्य पर चमकते हैं। खुद को पहुंचाना उस मकाम पर कि कामयाबी तुझे चूमे तेरी हथेली थाम कर। बुलंदियां छूना मुश्किल है पर एक निंदिया लेना आसान है। जानवर तो मान मेहनत को शमशान, सफल बन के दिखा अगर है असली आसान इंसान। शांत सागर गहरे होते हैं, सफलता के पन्ने सुनहरे होते हैं। शांत सागर गहरे होते हैं, सफलता के पन्ने सुनहरे होते हैं। इन पंक्तियों पर जरा गौर फरमाइएगा, ये मेरी पसंदीदा दिल को छूने वाली लाइनें हैं, और शायद मैं चाहती हूँ आप सब भी इतनी सक्सेसफुल या इतने सक्सेस करें जीवन में कि ये कर जाएं। जिंदगी में कुछ कर ऐसा कि पसीना पोंछने के लिए भी हो सिर्फ नोट वाला पैसा। कि जिंदगी में कुछ कर ऐसा कि पसीना पोंछने के लिए भी हो सिर्फ नोट वाला पैसा। खुद को तराश डाल इतना कि हीरा भी लगे बाल हो फीका जितना। कर वादा खुद से कि हर पल मेहनत का गीत गाएंगे, बस इसी कारवां पर चलते एक दिन हम खुद जीत जाएंगे, हम खुद जीत जाएंगे और हम खुद जीत जाएंगे। एट लास्ट थैंक यू फॉर योर पेशेंस। तो अपनी ऑडियंस के लिए भी सिर्फ एक वन लाइनर या टू लाइनर्स आप बोल दो, क्योंकि जितने भी हैं अभी सब यार ही हैं और मोहब्बत हमें हुई नहीं है। तो किसी ने मुझसे पूछा एक रोज़ कि इतना समय बीत गया अभी तक मोहब्बत नहीं हुई, तो इस पे कुछ लाइनें या इस पे कुछ बोलो। तो मेरा उनको सिर्फ एक ही जवाब था, और ये सब शायद आप लोग मेरे यार हो तो आप लोगों को डेडिकेट कर रही हूँ, कि यारों की महफिल इतनी हसीन थी मेरी कि मोहब्बत की कमी कभी महसूस ही नहीं हुई। शुक्रिया।